إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 27 جمادی الاول 1443 ہجری مطابق 31 دسمبر سن 2021 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کی خدمت میں کچھ گزارشات اس عیسوی سال کے خاتمے پر، اختتام پر، اور عیسوی سال کے نیا سال جو 2022 آنے والا ہے اس کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو صراط مستقیم پر اللہ کے دیے ہوئے پسندیدہ دین اسلام پر قائم و دائم رہنے اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. دوستو اور بھائیو، اسلام یہ صرف مسلمانوں کا دین نہیں ہے، اسلام یہ صرف خاص کسی کمیونٹی یا کسی قوم کا دین نہیں ہے، بلکہ اسلام ساری دنیا کا دین ہے. اللہ نے ساری دنیا کے لوگوں کے لیے اسلام دین کو پسند فرمایا ہے، اور یہ اسلام اللہ کا سب سے پہلا اس دنیا کے اندر بھیجا ہوا، آسمان سے اترا ہوا دین ہے. حضرت آدم پہلے انسان ہیں، وہ اس دنیا میں آئے تو یہ اسلام لے کر کے آئے. یہ بہت بہت بڑی غلط فہمی ہوتی ہے، شیطان نے دماغوں میں یہ ڈال دیا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کے فاؤنڈر ہیں، اس دین کے مؤسس ہیں، اس دین کے بانی ہیں، اس دین کی بیس اور بنیاد رکھنے والے ہیں. نہ، نبی کائنات تو اس دین کی آخری اینٹ ہیں، خاتم النبیین ہیں، خاتم الرسل ہیں. اللہ کے حبیب نے تو اس دین اسلام کی آخری اینٹ آ کر کے اس دین اسلام کی دیوار کو مکمل کیا ہے. اللہ رب العزت نے اسی لیے ارشاد فرمایا: الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اے میرے نبی کی امت کے لوگوں، اے دنیا کے لوگوں، پوری دنیا نبی کی امت ہے، وہ یہودی ہوں کہ نصرانی ہوں کہ مسلم ہوں کہ غیر مسلم ہوں، کوئی بھی ہوں، یہود ہوں کہ نصارہ ہوں، سب اللہ کے نبی کی امت ہیں، جن ہوں کہ انسان ہوں، سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. تو اے لوگوں، تمہارے لیے میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے اور میں نے اپنی نعمت پوری کر دی ہے. اور اللہ فرماتا ہے: ورضیت لکم الاسلام دینا، بحیثیت دین میں نے اسلام کو پسند کیا ہے، میرا پسندیدہ دین اسلام ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور اسلام کو چھوڑ کر کے کوئی اور دین، کوئی اور طریقہ، کوئی اور مذہب اگر کوئی شخص اختیار کرے گا تو وہ دین، وہ مذہب، وہ راستہ اس کے منہ پہ مار دیا جائے گا، اور آخرت میں مرنے کے بعد
वो खसारा उठाने वालों में से होगा दो और वो घाटा उठाने वालों में से होगा। ये पूरी कायनात का दीन है। ये इस्लाम सिर्फ चंद मुल्कों का नहीं है, चंद लोगों का नहीं है जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। ये इस्लाम सारी कायनात के लिए आया है और सारी कायनात के लिए हमारे नबी रसूल हैं। सिर्फ हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है खास, ये यहूदियों के भी नबी हैं, ये नसरानियों के भी नबी हैं, ये बुद्धिस्ट के भी नबी हैं, जरदश्तियों के भी नबी हैं, आग और सूरज और अंकर कंकर पत्थर के पुजारियों के भी नबी हैं, कलमा पढ़ने वालों के भी नबी हैं, बेकलमा वालों के भी नबी हैं। हमारे नबी या अय्युहर रसूल अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने तुम्हें सारी कायनात के लिए वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए मेरे हबीब, हमने तो आपको सारी कायनात के लिए रहमत बना करके भेजा है। आपको सारी कायनात के लिए, पेड़ पौधे दरख्त आनवर जानवर इंसान, अमीर गरीब फकीर, मुस्लिम गैर मुस्लिम, यहूद नसारा, सब के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाई से रहमत हैं। जहां जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन है वहां वहां मेरे नबी रहमतुल लिल आलमीन है। अजीजाने गिरामी, ये किसी का हाथों का लिखा हुआ या इंसान का बनाया हुआ दीन नहीं। इसको समझने के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के दरबार में जाना पड़ेगा। जिस तरह अल्लाह के नबी ने कुरान को अपने सहाबा को समझाया, सहाबा ने अपने शागिर्दों ताबईन को समझाया, इसी तरह इस्लाम को हमको समझना है। ये कुरान अपने मनमानी समझने की किताब नहीं है, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तशरीह की है, इसकी तफसील बयान की है, सहाबा ने उसके ऊपर अमल किया है। फइन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फकद हितदौ, रब ने सर्टिफिकेट सहाबा को अता की कि ए मेरे नबी के सहाबा, अगर कायनात के लोग, अगर दुनिया के लोग उस तरह से ईमान लाएं जिस तरह तुम ईमान लाए हो, तो वह हिदायत याफ्ता होंगे, तब वो सीधे रास्ते पे होंगे, तब वो सिराते मुस्तकीम पे होंगे। अपने मनमानी कुरान की तफसीर करना, अपने मनमानी कुरान के तर्जमे पढ़ पढ़ करके लोगों को जो है गुमराह करना, अपनी मर्जी से कुरान की और हदीस के मां, ये इस्लाम के यहां गैर मकबूल है। ये मनहज न इस्लाम का नहीं है, न दीन, ये इस्लाम का मनहज नहीं है। अलगरज आज आपको पता है मेरा मौजू आखिरी साल और आने वाले साल की मुनासिबत से है। अनकरीब इसी बुनियाद की रोशनी में, इस्लाम की इसी बुनियाद की रोशनी में, क्योंकि इस्लाम ये सबके लिए, कोई ये बड़ी आसानी से लोग कह देते ये तो मुसलमानों का दीन है, ये तो मुसलमानों का दीन है, जो हम नहीं मुसलमान होते हम नहीं। अरे भाई, मुसलमानों का दीन अगर गलत है तो उसे साबित करो। तुमने जो दीन बनाया है बापदादाओं का, तुम्हारे बापदादाओं ने, तुम्हारे बड़ों ने, तुम्हारे मौलवियों ने, तुम्हारे पादरियों ने, तुम्हारे जिसने भी लिखा है, तुम्हारी अपनी मर्जी से जो तुमने भी लिखा बनाया है, तुम इस्लाम को गलत साबित कर दो कि भाई इस्लाम का ये कानून, ये इस्लाम का ये सिस्टम, इस्लाम का ये निजाम गलत है। गाली देना ये इलाज नहीं, गाली बकना और यूं ही कत्ल खून की बातें करना, मारना और पीटना और ये और वो, फितना और फसाद और दहशतगर्दी फैलाना, डराना और धमकाना, अपने जोश और वलवले दिखाना, अपने ताकत का मुजाहिर, ये कोई मसले का हल नहीं होता है। मसले का हल टॉकिंग से होता है, गुफ्तगू से होता है, बातचीत से होता है। इस्लाम अपने दामन में जो खूबियां, जो हस्ताइयां जो रखता है, इस्लाम का यह चैलेंज है कि पूरी दुनिया के अंदर कोई दीन, कोई धर्म, कोई मजहब जिन्होंने लोगों ने बनाया है इस्लाम के मुकाबले में सब बेकार है, बर्बाद है, लोगों की अपनी खुद साख्ता, अपने घरों की बनाई हुई चीजें। और जितनी भी आसमानी किताबें हैं इससे पहले, चाहे वो तौरेत हो, चाहे वो जबूर हो, चाहे वो अंजील हो, चाहे वो सोहफे मूसा हो, चाहे वो सोहफे इब्राहिम हो, जो भी हो, कुरान करीम के आने के बाद वो सारे के सारे मनसूख हैं, खत्म हैं। हमें उनके ऊपर ईमान लाना है, ईमान लाना है, यकीन रखना है, लेकिन अमल हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक चलना है। जिस तरह सूरज निकलता है तो सारे सितारे गुम हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, छुप जाते हैं, इसी तरह जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का सूरज तुलू हुआ और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाए गए और दीन इस्लाम की तकमील के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इस कायनात के रुश्द हिदायत के लिए भेजा, तमाम अंबिया जो सितारों की मानिंद थे,
جس بھی معنی تھے بہرحال ان تمام لوگوں کے قوانین ان کے سسٹم ان کے نظام ان کی کتابیں چھپ گئیں اب وہ نہیں چل سکتا چلے گا تو یہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا سکہ چلے گا یہاں کسی نبی یا کسی رسول کا سکہ البتہ بحیثیت ایمان مومن ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنین مؤمنون کلنا آمن باللہ وملائکتہ ورسلہ ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم تمام کتابوں کے اوپر تمام رسولوں کے اوپر تمام لوگوں کے اوپر ایمان لائیں ان کی عزت کریں ان کی تکریم کریں ان کا ادب کریں ان کا احترام کریں لیکن اتباع اور پیروی کس کی کریں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے دنیا کے لوگوں یہ اسلام کا میسج ہے یہ اسلام کا پیغام ہے اسلام کسی کمیونٹی کسی خاص کسی ملک کے لیے نہیں ہے پوری کائنات کے لیے بحیثیت دائی بندے ناچیز بھی پوری دنیا کو مخاطب کر رہا ہے پوری دنیا جو ہماری آواز کو سن رہی ہے ہم کسی مسلمانوں ہی کے لیے نہیں دعوت دے رہے ہیں بلکہ ساری کائنات کے لوگوں کو کیوں اس لیے کہ یہ دنیا جس نے بنائی ہے وہ اللہ ہے جو مالک کائنات ہے جو مالک ارض و سما ہے جو سب کا مالک ہے ذرے ذرے کا مالک ہے ذرے ذرے کا حاکم ہے ذرے ذرے پر وہی اسی کی حکمرانی ہے اسی کا حکم چلتا ہے چاہے اس کو کوئی مانے چاہے اس کا کوئی انکار کرے سمجھ بات آئی ہم اس کے بندے ہیں ہم اس کا کلمہ پڑھتے ہیں ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اس کے فرما بردار ہیں وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ ہم مسلمان ہیں ہم اس کے فرما بردار ہیں اس کے حکم کے اس کے فرمودات کے اللہ رب العزت نے جو آگیا دیا ہے جو آرڈرز دیے ہیں ہم اسے کے اوپر عمل کرنے کی تن من دھن ہر اعتبار سے جد و جہد اور کوشش کرتے ہیں یہی اسی کا نام اسلام ہے اسی کا نام مسلمان ہے اسی کو مسلمان کہا جاتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہو اور ادھر حکم الہی ہو ادھر گردن جھکائی ہو یہ ہے مسلمان تو الحمدللہ ہم کوشش کرتے ہیں غلطیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں تو اے دنیا کے لوگوں آؤ اسلام کی چھاؤں میں آؤ اسلام کی شیتل چھاؤں میں آؤ اسلام کے سائے میں آؤ اسلام کی خوشبوؤں سے اپنے دل و دماغ کو معطر کرو اسلام کو قبول کرو اس لیے کہ یہ سورج یہ چاند یہ آسمان یہ زمین یہ دھرتی یہ آکاش یہ ہوائیں یہ فضائیں یہ بادل یہ بارش یہ سمندر یہ ندی یہ نالے یہ جنگل یہ بیابان یہ صحرا ذرے ذرے سب کے سب مسلمان ہیں سب کے سب مسلمان ہیں تمہیں عافیت دے رہے ہیں تمہیں سایہ دے رہے ہیں تمہیں پانی دے رہے ہیں تمہیں کھلا رہے ہیں پلا یہ سارے مسلمان ہیں یہ حیوان یہ جانور سب مسلمان ہیں کیونکہ یہ سارے اللہ کے فرما بردار ہیں اے اسلام کا انکار کرنے والوں اللہ کو گالی دینے والوں اللہ کے رسول کو برا بھلا کہنے والوں تمہاری آنکھیں تمہاری زبانیں تمہارے ہاتھ تمہارے رونگٹے رونگٹے 360 ہڈیاں جو بھی تمہارے جسم میں یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار ہیں یاد رکھو قیامت کے دن تمہارے منہ کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ تالے لگا دے گا اور پھر تم سے تمہارے رونکے رونکے بولیں گے اس وقت جس طرح آج یہ زبان بولتی ہے چمڑے کی ایسے ہی جسم کے یہ چمڑے گواہی دیں گے بال گواہی دیں گے رونکے گواہی دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھے گا ان سے اور وہ ہر ہر سوال کا جواب دیں گے اس لیے یہ اسلام قیامت تک کے لیے ہے ابدی ہے اسلام کے علاوہ سارا دین بیکار ہے کوئی دین اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں ہم سمجھا رہے ہیں ہم بتلا رہے ہیں سکھلا رہے ہیں تعلیم دے رہے ہیں تاکہ لوگوں کل کو قیامت کے دن مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جا کے یہ نہ کہو مجھ تک تو اسلام پہنچے نہیں افسوس ان بد نصیبوں پر ہے جو اسلام کا نام سنتے ہی آگ بگولا ہو جاتے ہیں نماز سے ان کو دشمنی مسلمانوں سے ان کو ہر اس چیز سے دشمنی جس پر اسلام کی مہر لگی ہو مسجد سے دشمنی مسجدوں کو ڈھا دو مسجدوں کو گرا دو مسلمانوں کو قتل کر دو ختم کر دو اسلام کو ختم کر دو اس کو ختم کر دو اس کو ختم کر دو جیسے کہ ان کے گھر کی مرغی ہے مسلمان نہ ہوا کوئی مرغی چوہا ہوا دے جاؤ دبا لو اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائے اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کی دباؤ گے افسوس تو ان لوگوں کے اوپر بھی ہے جو نبیوں کا سہارا لیتے ہیں انبیاء نبی کے اوپر ایمان لانے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن وہ شرک کے اندر مبتلا ہیں کرسچنوں کو ہم کیا کہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام لیتے ہیں اور اپنے آپ کو منسوب کر کے عیسائی کہتے ہیں لیکن افسوس ان کی عقلوں پر ہے کہ جو حضرت عیسیٰ نے جو دین پیش کیا وہی دین محمد الرسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया, लेकिन अफसोस वो उनके मुनकिर हो गए। हम तो हजरत ईसा के मुनकिर नहीं हैं, हजरत ईसा के ऊपर ईमान लाते हैं अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हजरत मरियम के नाम की पूरी सूरह पूरे कुरान के अंदर मौजूद है। नबी कायनात मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के न किसी बेटी न किसी बेटे न किसी दामाद न किसी बीवी के नाम की कोई सूरत कुरान के अंदर मौजूद है। मौजूद है तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की माँ के नाम की सूरत सूरह मरियम मौजूद है। यह इज्जत है, यह एहतराम है। लेकिन अफसोस इन ईसाइयों पर, इन क्रिश्चनों पर कि ये इस्लाम की दुश्मनी में घुले जा रहे हैं, मरे जा रहे हैं। ये भी मरे जा रहे हैं जबकि ये हमारे दीनी भाई हैं, नबुवती भाई हैं। यहूदी भी बहरहाल इन मुशरिकों से तो बेहतर है। ये जो हर हरकत करने वाली चीज को खुदा समझकर पूजते हैं, इनसे तो लाख दर्जे बेहतर है, बेजान चीजों की पूजा करते हैं। अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमाए। अलगरस 2021 का ये आखिरी दिन है, जुमे का दिन है। 2021 हमसे रुखसत होने वाला है। दिसंबर की ठिठरती हुई ठिठरता हुआ ये दिन, यख बस्ता चलती हुई ठंडी हवाएं, लोग ठंडियों से सिकड़े हुए, और आप अल्हम्दुलिल्लाह ठंडियों की चादर उतार कर अल्लाह के घर में जूग दर जूग तशरीफ लाए जुमे की नमाज पढ़ने के लिए। इस्लाम के अंदर कोई जश्न, कोई खुशी, कोई गम किसी के उस पर आने और जाने के ऊपर नहीं मनाया जाता। जो मनाया जाता है उसके लिए इस्लाम ने इजाजत दी है। जहां इजाजत दी है अल्लाह ने, उसके रसूल ने, वहां हम मनाते हैं। जहां अल्लाह और उसके रसूल खामोश है, मुसलमान वहीं ठहर जाता है। 2021 अपना बोरिया बिस्तर लपेटने वाला है, चंद घड़ियों की कम मोहताज है। इस्लाम के अंदर यह है कि दिन गुरूब होता है तो कैलेंडर चेंज होता है। क्रिश्चियनों के यहां यह है कि रात के 12 बजे उनके यहां दिन चेंज होता है। बहरहाल हमारे दरमियान से यह महीना, यह साल रुखसत हो रहा है, और हर साल की तरह यह साल भी तल्ख तजर्बात, हसीन और खूबसूरत और बदसूरत यादें छोड़ करके जा रहा है। सोगवार वाकयात हैं, गमो अलम के हादसात हैं। कोरोना जैसी आलमी वबा है, अल्लाह का अजाब है, अल्लाह की बीमारी है। न जाने कितने लोगों ने अपनों का जख्म अपने सीने पर खाया हुआ, अपने हाथों से अपने प्यारों को, लाडनों को, अपने बड़ों को, अपने छोटों को, अपने जान से भी ज्यादा अजीज अपनी माओ, बहनों, बेटियों, बच्चों को, अपने बीवियों को इसी जमीन के अंदर दफन किया होगा। ये 2021 का ये साल इंतहाई गमो अलम का साल जो आज हमसे रुखसत हो रहा है, और इंसान को जिंदगी की बेसबाती कि जिंदगी बेसबात है, इसके अंदर दवाम नहीं है, हमेशगी नहीं है, और नापायदारी का पैगाम देते हुए ये साल रुखसत हो रहा है। ये साल खत्म हो जाएगा और जिंदगी की गाड़ी जो अल्लाह ने हमें बतौर भीख जो चंद साल अल्लाह ने, चंद महीने, चंद घड़ियां दी हैं, जो अल्लाह ने हमें अता फरमाई हैं, इसकी बहारें भी इसके साथ साथ गुजर गई और गुजर जाएंगी। और हस्ब साबिक इस तरह से इंसान की जिंदगी जैसे पहले चल रही थी, उसी तरह से अपने मंजिल की तरफ रवा दवा उसकी जिंदगी रहेगी। बहरहाल नए साल की आमद आमद पर बहुत सारे बदनसीब, मैं उन्हें बदनसीब ही कहूंगा, जश्न और मसर्रत की तैयारियां कर रहे होंगे। अफसोस इस बात का है कि गैरों से ज्यादा तकलीफ अपनों की बदामालियों से होती है। बड़े जोरों शोर से दुनिया के अंदर इस वक्त नए साल के इस्तकबाल की तैयारियां चल रही हैं। दुनिया भर में रंग बिरंगी कुमकुमों और बिजलियों से सजावटें हो रही हैं, रास्तों को, घरों को, महलों को, बिल्डिंगों को, दरख्तों को, पेड़ों को, सबको सजाया जाएगा। 31 दिसंबर की रात का बड़ी बेचैनी से शैतान भी इंतजार कर रहा है और शैतान के बंदे भी इंतजार कर रहे हैं कि कब वो रात का 12 वाला घंटा बजे और ये
अल्लाह अकबर कहते हुए कलेजा मुंह को आता है, कब वो 12 बजे और कब दुनिया की बेहयाइयों के दरवाजे खुलें, कब रात के 12 बजे और दूसरे को नए साल के को वेलकम कहते हुए पुराने साल को 21 को बाई बाई टाटा करते हुए केक काटे जाएं और हर तरफ हैप्पी न्यू ईयर्स की सीटियां बजें, बाजे बजें, डीजे बजें, आतिशबाजियां हों, पटाखे फोड़े जाएं, मुख्तलिफ हालों में नाइट क्लबों के अंदर तफरीही प्रोग्राम होंगे जिसमें शराब और शबाब शबाब पे होंगे। ये नया साल दर हकीकत इन्हीं क्रिश्चियनों की गंदगियों का ये जश्न, इन्हीं की गंदगियों और इन ईसाइयों की खबासतों और इनकी अपनी ईजाद है। खुद क्रिश्चियनिटी के अंदर भी ईसा अलैहिस्सलाम के यहां इसका कोई सबूत नहीं मिलता है। यह ईसा अलैहिस्सलाम के दीन पर बदनुमा दाग है, धब्बा है। यह ईसाइयों की ईजाद है, पुराने जमाने से नए साल के मौके पर जश्न मनाने की इनकी यहां एक आदत चली आई है। जैसे हमारे यहां मुसलमानों में देखिए आप जश्न ईद मिलादुल नबी बर्थडे मनाते हैं कि नहीं मनाते, बोलो। बिल्कुल यही क्रिश्चियनों की है। 25 दिसंबर को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई, 25 दिसंबर को। अब वो जो जश्न चलता है तो जश्न चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, यहां तक कि 31 दिसंबर आ जाती है। तो अब दो दो त्योहार इनके या दो दो खुशियां, इन्होंने खुशी का दिन बनाया हुआ इसको, न जाने किस बात की खुशी है। बहरहाल इनको कहते जी विलादत ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा पैदा हुए 25 दिसंबर को हम खुशियां मनाएंगे। और उसी की देखा देखी हमारे बदनसीब बिदती, अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमाए, इस मुसंडे इन्होंने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न ईद मिलादुन नबी हैं उसको ईजाद कर लिया। अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमाए। यह पूरा साल इनका यही रहता है। आज इन ईसाइयों की तरह अफसोस की बात है, बहुत सारे मुस्लिम मुल्कों के अंदर भी मुसलमान भी इस नए साल के आमद के मुंतजिर होते हैं। और 31 दिसंबर की रात भी में 12 बजने का बड़ी बेसब्री के साथ इंतजार करते हैं। 31 दिसंबर की रात एक ऐसी रात है जो किसी वैलेंटाइन के रात से कम नहीं होती या दिन से कम नहीं होती। पता है वैलेंटाइन डे मनाया जाता है जो, जिसमें नंगे लड़कियां और लड़की दोनों फूलों का तबादला करते हैं प्यार और मोहब्बत का, जिनाकारियों बदकारियां करते हैं, फुहाशियां करते हैं, बेहाइयां करते हैं, उसको वैलेंटाइन डे मोहब्बतों का दिन कहा जाता है, इश्क का दिन कहा जाता है। अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमाए। आज रात 31 तारीख की रात होगी, आखिरी रात होगी। इस रात में शायद ही कोई ऐसा गुनाह बचता हो, शायद ही कोई ऐसा गुनाह, ऐसी खता जो इस रात में ना होती, ना होता हो। कोई गुनाह ऐसा नहीं जो इस रात में नहीं होता है। चुनाचे गुनाह जो गुनाहों की शुरुआत आज के रात से होती है। जिन्होंने शराब को कभी लबों से नहीं लगाया होगा, आज रात उनकी जिंदगी, आज शराब से उनका उनकी जिंदगी का आगाज होगा। वो जिस्म फरोशी, जिनाकारी, बदकारी, फुहाशी का दरबार सजा करके लोग बैठे हुए हैं, इस वक्त तैयारियां फुल हो चुकी हैं पूरी दुनिया में। वो सिडनी हो, वो ऑस्ट्रेलिया हो कि ब्रिटानिया हो कि अमेरिका हो, मुस्लिम ममालिक, गैर मुस्लिम ममालिक, मैं सबकी बात कर रहा हूं। अल्लाह ताला उन्हें हिदायत अता फरमाए। फहाशी को फरोग देने के लिए सारे दरवाजे खुले हुए हैं और भोली भाली लड़कियों को, नौजवान लड़कियों को, दोशीजाओं को, हसीनाओं को, खूबसूरत हैप्पी न्यू ईयर्स का नाम देकर बाहों में बाहें डालकर थिरकते हुए रक्स और सुरूद की महफिलें जनाबे अली डांस के हालों पर, डांस के स्टेजों के ऊपर हो रहे होंगे। अस्तग़फिरुल्लाह, उनकी इज्जतों के साथ खिलवाड़ होंगे, सिनेमा, जुआ, सट्टे, सब कुछ आज रात होंगे। अल्लाह ताला हमें महफूज रखे, हमारे नौजवानों को, हमारे बच्चों को, हमारी बच्चियों को अल्लाह ताला इन शर और फितरों से महफूज रखे। पता है सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम फरमाते हैं कि ऐसी जगहों पर नहीं जाना चाहिए जहां अल्लाह का अजाब उतरने वाला हो। चुनाचे आप कल देखना अखबार उठा करके, कितने लोग जहन्नम रसीद हुए, कितने लोग खत्म हुए, कितने पटाखों की नजर, कितने शराब पी के बदमाश, कितने कुछ भी,
हालांकि कोरोना का अजाब सबके सरों पर कायम है, मुसल्लत है, और यह थर्ड लहर जो तीसरी लहर आई है, क्या नाम है इसका, मैक्रोन पता नहीं क्या क्या, इसने अलग से इनके सरों के ऊपर बैठी, लेकिन उसके बावजूद भी इंसान को होश नहीं आ रहा है। अल्लाह के अजाब का, अल्लाह की गिरफ्त का इनको इनको उसकी फिक्र नहीं है। अजीजाने ग्रामी, ये वो रात है जिसमें हर वो बुरे काम किए जाते हैं जिसे इस्लाम ने हराम करार दिया है, और हर दीन के अंदर हराम है, जिना भी, बदकारी भी, चोरी भी, हैप्पी न्यू ईयर के नाम पर बड़ी बड़ी बुराइयां और जगह जगह पर प्रोग्राम मुनाकिद करके फजूल खर्चियां की जाती हैं। रिकॉर्ड्स के अंदर बाज लोगों ने यह भी बताया कि आज की रात जो अखराजात होते हैं, जितने खर्च करती है दुनिया पटाखों में, रोशनियों में, रंडीबाजी में, तवायफों में, नाच में, गाने में, जो फजूल खर्चियां होती हैं, इतना खर्च होता है, इतना खर्च होता है कि उससे किसी एक गरीब मुल्क की गुर्बत दूर हो सकती है, इतना खर्च करते हैं ये लोग। ये कौन सा दीन है भाई, ये कौन सा धर्म है, ये कौन सा धर्म है, ये बेहयाई है, फहाशी है, ये उम्मत मुस्लिमा नहीं, अल्लाह के बंदों को हराम की तरफ ले जाने वाले लोग हैं। हमारी तुम्हारी जिम्मेदारी है कि हम खुद भी रुकें और लोगों को भी ऐसी महफिलों में जाने से रोकें, लोगों को दावत दें, पैगाम दें, वो कोई भी धर्म का मानने वाला हो, कि देखो ये फजूल खर्ची है, लोग गुर्बत से मर रहे हैं, कोरोना ने ऐसी मार मारी है कि बड़े बड़े मालदार और बड़े बड़े लोग बिलबिला रहे हैं, मुतवस्सित तबके के लोग फकीर हो गए, जो गरीब हैं उनको एक सूखी रोटी भी दस्तियाब नहीं है, दवा इलाज के पैसे तक नहीं है, और तुम ये फजूल खर्चियां करते हो। आज बड़े बड़े लोग जो ये हरकतें करेंगे, इन्हें जो कस्बे बहाते हैं मगर मच्छ के आंसू रोते हैं, गरीबी मिटाओ, गरीबी मिटाओ, गरीबी मिटाओ, ये गरीबी तो नहीं मिटाते, अलबत्त गरीबों को जरूर खत्म कर देते हैं। झूठे हैं ये, मक्कार हैं दुनिया के लोग। ए मुसलमानों, ये तुम्हारी हमारी जिम्मेदारी है कि हम दुनिया को मैसेज दें, पैगाम दें कि ये गलत है, ये इंसानियत के खिलाफ है, दीन और धर्म अपनी जगह, ये इंसानियत के भी खिलाफ है। लोग बिलख रहे हैं, रो रहे हैं, और तुम इस तरह की खुशियां मना रहे हो किस बात पर? लेकिन कम अज कम हमें तो चाहिए कि हम अपना दामन बचा के तुम निकल जाएं। ऐसे मौके पर अल्लाह तबारक तआला कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमा, वल्लज़ीना ला यशहदूना ज़ूरा व इज़ा मर्रू बिल्लग़्वी मर्रू किरामा, कि अल्लाह के नेक बंदे जो मुसलमान होते हैं, जो सालेह होते हैं, अच्छे होते हैं, अल्लाह से डरने वाले, वो ऐसी बेगैरती और बेहयाई की मजलिसों में और ऐसी बुरी जगहों पर हाजिर नहीं होते, ना बुराइयों की गवाहियां देते हैं, ना वहां मौजूद होते हैं, बल्कि जब ऐसी बेहुदा और बेकार और गुनाहों और खताओं और अल्लाह तबारक तआला के अजाब की मजलिसें जहां मुनाकिद होती हैं, ऐसी महफिलों से जब गुजरते हैं, तो बड़े वकार और संजीदगी और मतानत के साथ आंखें बंद करके गुजर जाते हैं, इसकी तरफ नजर भी उठा करके नहीं देते। उम्मत मुस्लिमा का, उलमा का, सबका यह इत्तेहाद और इत्तेफाक है कि यह सारा अमल सिर्फ और सिर्फ गैरों का तरीका है, इस्लाम का तरीका यह नहीं है। ऐसी जगहों पर खुद भी न जाना चाहिए और ना ही अपने बाल बच्चों को, दोस्त अहबाब को भेजना चाहिए, क्योंकि यह जो है ये सरासर अल्लाह के अजाब को दावत देने वाली मजलिसें हैं, और जो लोग इसकी ऐसी तकरीब करते हैं उन्हें भी, या मुसलमान होकर के इस तरह के जश्न मनाने के लिए मजलिसें बपा करते हैं, हमारा उनसे पुरजोर हमारी अपील है, दरख्वास्त है कि अल्लाह से डरो, कहीं अल्लाह का अजाब तुम्हारे सरों पर ना आ जाए। वो गरीब मिस्कीन ठंडियों की ठिठुरती हुई इन मौसमों में तुम्हें गरीब और मिस्कीन नजर नहीं आते, जो एक सूटर के लिए, एक रजाई के लिए, एक ब्लैंकेट के लिए, अपने बच्चों के कंटोप के लिए, अपने हाथों के दस्तानों के लिए, मौसम के लिए तरसते हैं। तुम लाखों करोड़ों रुपए इसमें खर्च करते हो, अल्लाह से डरो, ऐसी मजलिसें ना मुनाकिद करो। मगर अफसोस, आज मुसलमान भी इस नए साल की आमद पर जश्न का इंतजार करते हैं। क्या इस मुसलमान को मालूम नहीं है कि इस नए साल की आमद पर उसकी जिंदगी का एक साल कम हो गया? अब आप 35 साल के थे, तो अब जब नया साल आएगा तो आप 36 साल के हो चुके होंगे। जो 20 साल के थे वो 21 साल के हो जाएंगे। एक साल जिंदगी का कम हुआ, मौत से करीब हुए, आखिरत से करीब हुए। जिंदगी अल्लाह की अता की हुई बहुत बड़ी नेमत है, लोगों इसे बेकार में इस तरह ना खर्च करो। नेमत के जायल होने पर तुम्हें खुशी होती है, तुम्हें मसर्रत होती है, अजीबो गरीब बात है। नेमत अगर तुमसे खत्म हो जाए, तुम्हारी जेब में हजारों लाखों रुपए हो, अगर खत्म हो जाए
उसके अंदर से, या 1,00,000 रुपया हो, 10,000 खत्म हो जाए तो अफसोस होगा कि नहीं होगा कि मेरे 10,000 फालतू में चले गए या किसी ने जेब काट ली? तो जिंदगी का जो तुम्हारा एक मुकर्रर तुम्हारी मुद्दत है, अल्लाह ताला ने तुम्हें अदा फरमाई, उसमें से 1 साल कम हो गया। ये कितने बदनसीब हैं, उस कम पर खुशियां मना रहे हैं। मसरत, इतनी बड़ी अहमकाना हरकतें, ये इन्हें समझ में नहीं आती। अल्लाह ताला इन्हें समझ अता फरमाए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं किसी चीज पर इतना नादिम और शर्मिंदा नहीं होता जितना कि ऐसे दिन के गुजरने पर शर्मिंदा और नादिम होता हूं जिसका सूरज गुरूब हो गया, जिसमें फिर एक दिन कम हो गया और उसमें मेरे अमल में कोई इजाफा नहीं हुआ, मैं कुछ बेहतरीन अमल नहीं कर सका। ऐसा दिन अगर मेरी जिंदगी में गुजरता है तो मैं उसके ऊपर शर्मिंदा होता हूं, मैं उसके ऊपर निदामत करता हूं। अल्लाह अकबर। इमाम हसन बसरी के बारे ताबईन में से हैं, फरमाते हैं, ऐ इब्ने आदम, ये जिंदगी तुम्हारी जो है, ये अय्याम, ये उम्र जो है, ये इन्हीं दिनों का मजमुआ है, दिनों का मजमुआ ये तुम्हारी उम्र है। अब एक दिन गुजर गया तो यूं समझ लो कि तुम्हारा एक हिस्सा जिंदगी का गुजर गया, तुम्हारी जिंदगी का एक हिस्सा गुजर गया है। और ये उम्र जो हमको अल्लाह तबारक तआला ने अता की है, क्यों अता की है? उस जिंदगी को बनाने के लिए, आखिरत की, मरने के बाद की उस जिंदगी को संवारने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह जिंदगी अता की है ताकि तुम इसमें बेहतरीन, अल्लज़ी खलकल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह ने फरमाया ये मौत और जिंदगी हमने तुम्हें जो अता की है ताकि, इसलिए ताकि कौन बेहतरीन अमल करके मेरे पास आवेगा, मेरे पास आए, बेहतरीन अमल करो, इस दुनिया को सजाओ, संवारो, तामीर करो, इसको अच्छाइयों से भरो, इस दुनिया को अच्छाइयों के साथ, बुराइयां नहीं, बुराइयां, फहाशियां, नाच गाने, अंडे बंडे, ये अल्लाह के अजाब को दावत देने वाले हैं, गुरबत अफराज को दावत देने वाले हैं। जिनाकार जो होता है या जिनके घरों में जिना होती है, याद रखो वो घर में कभी बरकत नाजिल। ऐसे ही वो ममालिक, वो मुल्क जिस घर में, जिनके मुल्कों के अंदर जिनाकारियां, बदकारियां बाकायदे आम हैं, लोग देते हैं, उनके यहां बाकायदे ऐसे अड्डे कायम किए गए हैं, वो मुल्क कभी तरक्की कर सकता? याद रखो। अल्लाह तबारक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मिन हुस्न इस्लाम अल-बरई तरकहु मा ला यानी। आदमी के इस्लाम की खूबी और अच्छाई यह है कि वह फजूल चीजों से दूर रहे, बेकार की बातों से, बेकार के आमाल से, बेकार के कामों से वो दूर रहे। अजीजाने ग्रामी, ये इस तरह के जश्न यहूद व नसारा और दूसरी कौमें जो मनाते हैं, उनके यहाँ कई जश्न हैं, उन्होंने अपने दिल की तसल्ली के लिए, चूंकि उनके यहाँ खानदान का, उनके यहाँ कुटुंब का, कबीले का कोई तसव्वुर नहीं है, कहाँ पैदा हुआ किस, इसीलिए वो बच्चों को माओ की तरफ मंसूब किया जाता है यूरोप और अमेरिका के अंदर, बाप की तरफ मंसूब नहीं किया जाता क्योंकि उसके बाप का पता ही नहीं होता। लड़का बड़ा हुआ उसको वहीं से अलग, लड़की बड़ी बड़ी हुई वहीं से अलग, कोर्ट मैरिज या कौन मैरिज या लव मैरिज जो भी करके, वहां कोई खानदान वानदान नहीं, कोई कबीला कुटुंब नहीं है, सब अलग अलग जिंदगी गुजारते हैं, इसलिए वो फादर्स डे, मदर्स डे, सिस्टर डे, टीचर्स डे, पता नहीं कौन कौन से डे, सब डे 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 मनाते हैं, बर्थडे, क्योंकि उनके यहां ये एहसास दिलाते हैं कि हम भी मोहब्बत करते हैं, या हफ्ते में यानी साल में एक दफा मोहब्बत करते हैं। मां बाप तो बेचारे ओल्ड होम में रहते हैं, जहां बुजुर्गों को, बुढ़ों को के लिए आशियाने बने हुए हैं, वहां माओ बाओ को ढकेल देते हैं और अपनी जिंदगियां अपने अपने इस तरह से। लेकिन इस्लाम, इस्लाम के अंदर ये मौजूद नहीं है। इस्लाम के अंदर खानदान है, कुटुंब है, कबीला है। अल्लाह तबारक तआला ने इसीलिए बनाए हैं लितआरफू, ताकि आपस में तारुफ पैदा हो, एक दूसरे के हुकूक हैं, बाप के हुकूक हैं, माँ के हुकूक हैं, बच्चों के हुकूक हैं, बेटा का, बेटी का के हुकूक हैं, उनकी विरासतें हैं, उनकी जायदादों में उनके हिस्से हैं, उनके खानदान, कबीले, सबके हिस्से हैं उसके अंदर, ये इस्लाम है। लेकिन जो गैर मुसलमान हैं, जिन जो उनके यहां इस तरह का कोई तसव्वुर नहीं है, इसलिए इसलिए इस्लाम, इस्लाम की ये खूबियों में से एक खूबी है अल्हम्दुलिल्लाह। अलगरज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन तमाम मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, ये जितनी भी खुराफात चीज़ें हो रही हैं, ऐ मुसलमानों तुम दूर रहो, कम अज़ कम दूर रहो, क्योंकि जो किसी कौम की मुशाबहत अख्तियार करेगा वो उसी में से हो जाएगा, जो किसी कौम की मुशाबहत अख्तियार करे वो उसी में से हो जाएगा। अजीजाने ग्रामी, अब सवाल ये पैदा होता है, फिर आखिर ऐसे मौकों पर जब एक इस तरह के
तूफान बदतमीजी होते हों ऐसे मौकों पर, या इस तरह का साल आवे, नया साल आवे, पुराना साल जाए, तो हम क्या करें, हमें क्या करना चाहिए? दो बातें खास तौर से ध्यान में रखिए और मैं अपनी बात खत्म। नंबर एक, ये साल जिंदगी का गुजर रहा है, हालांकि हमारा साल तो शुरू हो चुका है। आज जो है मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिल अव्वल, पांचवा महीना है, ये भी तीन दिन और बाकी है, ये महीना भी जमादिल अव्वल का जाएगा। हमारा मुसलमानों का साल कब से शुरू हो रहा है? मुहर्रम से। बहुत सारे लोगों को तो पता भी नहीं होगा, मुहर्रमुल हराम से शुरू होगा। सैयदना उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला उन्होंने हिजरत का, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस अजीम कुर्बानी, सहाबा की अजीम कुर्बानी के हिजरत जिसमें हुई थी, उस तारीख से मुहर्रमुल हराम से इस्लामी साल का आगाज किया था हज़रत उमर फारूक आजम ने, हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के मशवरे से। हमारा साल कहां से शुरू होता है, कब से? मुहर्रमुल हराम से। गुजर हमारा साल शुरू भी हो चुका और हम आधे साल में भी पहुंच गए, लेकिन ये साल जो है अंग्रेजी का, ये ईसवी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश से ये साल ईसाइयों का अपना शुरू होता है। बहरहाल, तो अर्ज करने का मतलब यह है कि जो भी इस तरह का मौका आवे तो हमको चाहिए कि हम दो बातें अपने दिमाग में रखें। नंबर एक, अपने माजी की जिंदगी का मुहासबा करें। मुहासबा मीन्स यानी टोटल करें, हिसाब किताब करें। हिसाब करो कि ये जो साल 2021 का गुजर रहा है या गुजर चुका है चंद घंटों के बाद, हमने इसमें क्या खोया है, क्या पाया है, क्या खोया हमने, कितनी नेकियां की, कितने सदकात, कितने खैरात, कितने अच्छाइयां, कितनी भलाइयां, कितने अल्लाह ताला के दीन की खिदमत हमने की है, अल्लाह की फरमाबरदारी, रसूल की कितनी हद तक की है। नंबर एक, अपने अपने मुहासबा। मैं ये नहीं कहता आप फरिश्ते हो जाओगे, इंसान गलती का पुतला है, लेकिन सबसे बुरा गलती करने वाला वो है जो गलती करने के बाद भी उसे अपनी खताओं का एहसास ना हो, उसे अपनी गलतियों का एहसास ना हो और वो उसी के ऊपर कंटिन्यू रहे, जारी रहे, वो सबसे बड़ा मुजरिम है। लेकिन सबसे बेहतरीन खताकार वो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि खैरुल खताईना अत्तवाबूना, सबसे बेहतरीन गलती करने वाले वो हैं जो अपनी गलतियों से तौबा करते हैं, रुजू करते हैं, यू टर्न लेते हैं अल्लाह के रास्ते की तरफ, दूर चले गए फहाशी में, बेहाई में, सब में, लेकिन अल्लाह के ने तौबे का दरवाजा खुला हुआ, रहमत का दरवाजा खुला है, तौबा करो अल्लाह से, इस्तगफार करो और पलट आओ, अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतों के बाहों में आ जाओ, अल्लाह ताला तुम्हें अपनी रहमतों की तरफ बुला रहा है। ला तखनतु मिन रहमतिल्लाह, ए मेरे हबीब, आप मेरे बंदों से कह दो कि अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो, अल्लाह सबसे ज्यादा तौबा को कबूल करने वाला, माफ करने वाला, बख्शिश करने वाला है। तो माजी के अंदर, माजी की जो जिंदगी है पिछली दो, उसका एहतिसाब करो, हिसाब करो, कैलकुलेट करो, और ये साल जो गुजर रहा है ये, इसमें हमने क्या खोया है, क्या पाया है, ये तमाम सब चीजें करो। इसलिए कि इंसान दूसरों की नजरों में तो अपनी गलतियों को छुपा सकता है, मैं क्या खता करता हूं, गलती करता हूं, आपको नहीं पता है, मैं मेरे घर वालों को नहीं पता, मैं छुपा सकता हूं, लेकिन खुद से वो झूठ नहीं बोल सकता। वो जानता है कि वो कितना बड़ा मुजरिम है, कितना बड़ा खताकार है, वो रात की तन्हाइयों में, रात की तारीखों में क्या गलती करता है। अल्लाह से कोई चीज छुपी हुई नहीं है, अल्लाह हर चीज को जानता है। बात समझ में आई? तो अपने आप से पूछ करके अपना मुहासबा करो, अपने दिल का, अपने जान का, अपने नफ्स का मुहासबा करके अल्लाह ताला से तौबा करो, नंबर एक। और नंबर दो, और इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हासिबू अनफुसकुम क़बल अन तुहासबू, ऐ लोगो, कबल इसके कि अल्लाह तुम्हारा हिसाब ले, अपने नफ्स का हिसाब खुद ही ले लो, हिसाब किताब करके रखो कि कहीं तुम जहन्नम में तो नहीं जा रहे। कैलकुलेट करो, एक एक दिन, एक एक साल जो गुजर रहे हैं, इनको हिसाब करो। ये तिर्मिजी की रवायत है। इसीलिए हम सबको ईमानदारी से अपना अपना मुआखजा करना चाहिए, मुहासबा करना चाहिए, और ये जो मोहलत मिली हुई है इस मोहलत से फायदा उठाना चाहिए, इससे पहले कि ये मोहलत खत्म हो जाए और ये फुर्सत जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दी है ये तुमसे छीन ली जाए। रब ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिक फ़ौलाइका हुमुल ख़ासिरून وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خير خبير بما تعملون سورة المنافقون آية نمبر 9-10. اے ایمان والو، تمہارے بال بچے آل اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، माल में मशगूल हो जाओ، माल समेटने में मशगूल हो जाओ، बाल बच्चों में मशगूल हो जाओ، बीवी बच्चों में، रंगरलियों में،
अल्लाह के जिक्र से ये गाफिल ना कर पाए, और जो ऐसा करेगा वो खसारा उठाने वालों में से होगा। और सुनो, वअन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, और जो कुछ भी हमने दिया है, रोजियां दी हैं, इन रिस्क और रोजियों में से अल्लाह की राह में खर्च किया करो, कबल इसके कि तुम्हारे पास मौत का फरिश्ता आ जाए। मौत तुम्हारे करीब आ जाए और तुम्हारी रूह निकलने वाली हो तो उस वक्त कहो, उस वक्त फयकूल रब्बी लौला अख्खरतनी, क्यों नहीं अल्लाह मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दे, ए अल्लाह मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दे, फअसद्दक वअकुन मिनस सालिहीन, मैं सदका कर लूं और मैं नेक लोगों में से हो जाऊं। हाय हाय, मैं मुहद्दिसीन फरमाते हैं, मुफस्सिर साहब, कि उसे नमाज नहीं याद आ रही है उस वक्त, रोजा नहीं याद आ रहा है, हज नहीं याद आ रहे हैं कि अल्लाह मुझे हज करने की मोहलत दे दे, मुझे नमाज पढ़ने की मोहलत दे, उसे सदका याद आ रहा है। पता है ये अल्लाह ताला के यहां बहुत बड़ी इबादत है, सदका और खैरात करना। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमा, वत्तकुन नार वलो बिशक तमरा, खजूर का एक टुकड़ा ही क्यों ना हो उसके जरिए से जहन्नम से बचो। ये ना सोचो कि ये एक आधा टुकड़ा है मैं किसी को क्या दूं, ना एक रियाल है मैं अल्लाह, ना ना ना, इसे हकीर ना समझो, किसी भी भलाई को हकीर ना समझो, किसी भी खैर को हकीर ना समझो, वो तुम्हारे लिए पहाड़ बनकर के कयामत के दिन आ सकता है। अजीजाने गिरामी, तो नमाज रोजे अपनी जगह तो हैं ही, लेकिन बेहतरीन इबादत जो अल्लाह ताला के यहां पसंद है सबसे ज्यादा, वह है सदका कर, खैरात कर अल्लाह की राह में। समझ में बात आई? इसीलिए वो मरने वाला आरजू करता है, क्यों नहीं मुझे लौला खर्दनी, थोड़ी सी मुझे मोहलत दे दे, इला अजलिन करीब फासद्दक, अल्लाह मुझे मोहलत दे, मैं सदका करूं, वो वाकुम मिन सालिहीन, और नेकों में से हो जाऊं। अल्लाह फरमाता है, लई मुअख्खिर अल्लाह इज़ा जा अजलुहा, मौत जब आ जाएगा, आ जाएगी, फरिश्ता आ जाएगा, तो एक लम्हे की भी मोहलत किसी को अल्लाह रब्बुल इज्जत नहीं देगा, और अल्लाह जो कुछ भी तुम कर रहे हो सबसे बाखबर है। अजीजाने गिरामी, अपना एहतिसाब कीजिए, जायजा लीजिए, और उसके बाद अच्छा या बुरा, अब दूसरा मरहला जो है वो लाहे अमल मनसूबा बंदी है। मिसाल के तौर पर आपसे कुछ खो गया, अब आइंदा के लिए उस खोए हुए चीज को वापस लाने के लिए, नेकियां खो गई, अच्छाइयां खो गई, बहुत बड़ी बात है, उम्र का एक हिस्सा चला गया, तो अब आइंदा मनसूबा बंदी कीजिए कि आइंदा हमें इन तमाम सब चीजों से बचना भी है और जो अच्छाइयां हैं उन्हें अपनी जिंदगी के अंदर लाना भी है। यह मनसूबा बंदी भी करना जरूरी है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिरजुलिन वहुवा यएज़ुहु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आदमी को नसीहत करते हुए फरमा रहे थे कि इग्तनिम खमसन कबल खमसिन, ए शख्स पांच चीजों के आने से पहले गनीमत समझ, फुर्सत है, फुर्सत समझ उसको, गनीमत समझ, शबाब का कबल हरमिक, अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले गनीमत समझ, कर जवानी में इबादत का ही लिए अच्छी नहीं अगर बुढ़ापा आ गया कुछ बात, तो अभी जो ताकत है कुवत है इसको गनीमत समझो कबल इसके कि ये ताकत और कुवत खत्म हो जाए। वसेहत का कबल सखमिक, और अपने सेहत को तंदुरुस्ती को गनीमत समझो अल्लाह की नेमत समझते हुए, कबल इसके कि तुम बिस्तर साहब फराश हो जाओ, मरीज हो जाओ, बीमार हो जाओ, चारपाइयों के ऊपर हो जाओ या हॉस्पिटलों के अंदर हो जाओ। अल्लाह ताला हम सबको हर बीमारी से महफूज रखे, हमारी आल औलाद को महफूज रखे, भी बच्चों को, हमारे भाई बहनों को, अज़ीज़ अक़ारिब दोस्त अहबाब को, सबको अल्लाह हर मर्ज और हर बीमारी से महफूज रखे। तो अज़ीज़ाने गिरामी, अपनी सेहत को गनीमत समझो बीमार होने से पहले, वह गिना का कबल फकर, आज अल्लाह ने तुम्हें कुछ दिया है, तुम्हारी जेब में 10, 20, 50, 100 लाख, 10 करोड़ मौजूद है, इससे पहले कि गरीबी आ जाए, फकर फाका हो जाए, मुहताज हो जाओ, अल्लाह की राह में खर्च करो, इसको गनीमत समझते हुए अपनी आखिरत को बनाने के लिए इस हाथ से दो कि बाएं हाथ को खबर ना हो, अल्लाह की राह में खर्च, कबल इसके कि तुम फकीर हो जाओ, कबल इसके कि मुहताज, अरे आज तो देने के लिए कुछ भी नहीं है, अरे आज तो जितना दोगे अल्लाह ताला उसका कई गुना तुम्हें अता फरमाएगा इंशाअल्लाह तबारक ताला। अजीज़ाने गिरामी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वफराग कबल शगल, अभी
फुर्सत है, 8 घंटे ड्यूटी की, 5 घंटे ड्यूटी दी, जितनी भी ड्यूटी दी, फुर्सत है। इस फुर्सत के औकात को मशगूल होने से पहले गनीमत समझो। अब इसके तुम बिजी हो जाओ, इतने मशगूल हो जाओ यार फुर्सत ही नहीं, अभी वहां जाना है, अभी वहां जाना, अभी हॉस्पिटल जाना, अभी बैंक जाना, अभी फला जगह जाना, अभी ये काम करना, अभी खेत में पानी डालना, अभी भैंसों को चारा डालना, अभी वो करना, अभी बीवी बुला रही, अभी बच्चों को स्कूल छोड़ना, अरे वो उसको मशगूल मशगूल मशगूल, कभी ले बुला जाओगे मशगूल, कब लिखे कि तुम मशगूल हो जाओ, कुछ ना कर पाओ। उसको गनीमत समझो जो आज फुर्सत आपको मिली हुई है। और अल्लाह के नबी फरमाया वो हयात का कबल मौतिक, अखीर में फरमाया अपनी ज़िंदगी को अपने मरने से पहले गनीमत समझो, पूरी ज़िंदगी को गनीमत समझो। अज़ीज़ान गिरामी, आखिरत की ज़िंदगी की कामयाबी और कामरानी और नाकामी और बदनसीबी का दारो मदार इसी दुनिया के आमाल पर मुनहसर है। अल्लाह ने फरमाया कि वलैसा लिल इंसानी मा सआ, इंसान को वही मिलने वाला है आखिरत में जो उसने किए है, दुनिया में किया है, जो कमाया है। खुलासे कलाम यह है कि हर नया साल खुशी के बजाय एक हकीकी इंसान को, एक बेहतरीन इंसान को बेचैनी देता है। हर नया साल जो आता है खुशी व मसर्रत लेके नहीं आता, वो अहमक हैं जो खुशी व मसर्रत के नशे में चूर होकर जिनाकारियां, बदकारियां, बेहाइयां नए साल को वेलकम करते हैं। इसलिए कि हर अकलमंद इंसान को इस बात का एहसास होता है कि मेरी उम्र 1 साल कब हो गई है, मैं मौत से 1 साल करीब हो चुका हूं, जिंदगी बर्फ की तरह पिघल रही है, तब्दीली पैदा हो रही है। लोग ये सोचते हैं कि ए नया साल अब इसमें तब्दीली होगी, ये होगा। तब्दीली सालों के कैलेंडरों के बदलने से तब्दीलियां नहीं आती, दीवारों पर लटके हुए ये कैलेंडर आप रोज हर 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 15-20 दिन के बाद हर महीने पलटते हैं आपके घर में, उससे तब्दीली नहीं आती। खुद बदलो, खुद बदलो, खुद अपने दिल को बदलो, अपने मिजाज को बदलो, समझ रहे हो, तब दुनिया के अंदर तब्दीली आएगी। कहने से तब्दीलियां, अल्लाह ताला हम सबको नेक और सालेह बनाए और हमेशा हमें खुश व खुर्रम रखे, सेहत व आफियत से रखे। जो मरीज़ हैं अल्लाह ताला उन्हें शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए, जो इंतकाल कर चुके हैं अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला सब की ज़िंदगियों को खुशी व मसर्रत से भर दे। और आने वाला जो साल है अल्लाह ताला हम सब के लिए बाबरकत बनाए, खुशी व मसर्रत वाला बनाए, नेक आमाल करने वाला बनाए। अल्लाह ताला हमारे दुखों और दर्दों को अल्लाह तबारक ताला दूर फरमाए, और ये कोरोना जैसी भयानक और ख़तरनाक जो बीमारी, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। नया कानून ये भी आ चुका है सऊदी अरब के अंदर कि मास्क लगाना ज़रूरी है, 1,000 से लेकर 1,00,000 तक फाइन लग सकता है, नंबर एक। नंबर दो, सोशल डिस्टेंस जो मसाजिद के अंदर बहुत पहले थे, आज भी वो सोशल डिस्टेंस दोबारा आ चुका है क्योंकि कोरोना की तादाद ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चुकी है। ब्रिटानिया के अंदर तकरीबन पिछले 2-4 दिन पहले की मैंने रिपोर्ट पाई, 1,24,000 या 25,000 लोग कोरोना से मुतासिर हो चुके हैं। अमेरिका के अंदर लाखों लोग कोरोना में डूब चुके हैं, अभी तो यहाँ हज़ार तक अभी तादाद नहीं पहुँची है, लेकिन धीरे धीरे पहुँच रही है। इसलिए मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, इसमें किसी का फ़ायदा नहीं, हमारा फ़ायदा है, आपका फ़ायदा है। इसलिए दो मीटर के फासले पर अपने फासले जब नमाज के लिए खड़े होया करें, बाज़ारों के अंदर जाएं तो मास्क लगा के जाएं, अल्लाह के लिए, अल्लाह आपको हर फाइन से, हर किस्म के फाइन से और हर किस्म के गरामे से अल्लाह महफूज रखे। ये नसीहत है, अल्लाह हमें भी आपको भी सबको कहने और सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिरकान अज़ीम व नफ़ानी वैयाकुम बिल आयात व ज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर रऊफुर रहीम।